नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड पे। आज की इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा एक टावर स्पीकर को कैसे रिपेयर करते हैं। इसमें दिक्कत आई है कि सब चीज़ ऑन हो रहा है, चल रहा है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो आवाज़ क्यों नहीं आ रही, मैंने चेक करा था इसको। इसमें दिक्कत आई है इसके कार्ड की, यानी कि हम यहाँ से इसको चेक कर रहे हैं। जो वॉल्यूम कंट्रोलर पे जो हमारी पिन लगी होती है, उसमें हम हाथ लगाते हैं तो इसमें साउंड आता है, लेकिन उसमें तो पूरा आ रहा है, फिर भी ये काम नहीं कर रहा। दिक्कत आई थी इसमें जो यूएसबी कार्ड है ये वाला, इसकी दिक्कत आई है। ये आउटपुट नहीं दे रहा है, यानी कि जो नॉर्मल इसमें आवाज़ होती है, सिग्नेचर साउंड वगैरह वो सब दे रहा है, लेकिन ये काम नहीं कर रहा। तो ये दूसरा मेरे पास एक पड़ा है, मैंने इसमें यहाँ पे ये आप लोग को दिख रहा है अब, इसमें मैंने सेंसर पहले से ही लगा दिया, सोल्डरिंग इसमें पहले से कर दी मैंने, कि आप लोग को दिक्कत ना हो। तो इसको लगा के फिर चेक करते हैं कि अब इसमें इससे काम हुआ कि नहीं हुआ। तो मैंने कैमरा सेट कर दिया, अब इसको लगाते हैं। ये वाला हमारा है पॉजिटिव, और नेगेटिव जो ऑन करेगा ये वाली हमारी तार है, ठीक है। और ये हमारी हो गई ऑक्स केबल की, जो कि पीछे की साइड हमें इसमें होता है, वही काम करेगा, ठीक है दोस्तों। अब जो मैं लगा रहा हूँ, ये वाली लगा रहा हूँ मैं यूएसबी की, यानी कि जो हमारी पेन ड्राइव चलेगी वो इससे चलेगी। और ये वाली जो है ये अलग है, इसको निकले रहने दूंगा। बाकी ये वाली जो वायर है, इसमें बटन है, और जो साउंड आउटपुट की वायर जाती है वो है। और यहाँ से मैंने 3 पिन छोड़ दिए क्योंकि यहाँ पे सेंसर लगा है, ठीक है। अब इतना तो हो गया, अब इसको फिक्स करते हैं इसके अंदर, फिर आप लोग को दिखाते हैं कि इसमें कैसे चल रहा है और कैसे नहीं चल रहा है, ठीक है। अभी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है इसको लगाने में, तो इसको फिक्स करके फिर मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप लोगों ने इसकी साउंड सुन ली। तो इसमें खाली दिक्कत इस कार्ड की थी, जो कि मैंने रिप्लेस कर दिया, और इसकी आवाज़ पहले जैसी हो गई है। तो आप लोग भी इतना काम कर सकते हैं, आप किसी को दिखाने से पहले आप खुद चेक कर सकते हैं। तो आशा करते हैं आप लोग को वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी लाइक, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।